आज मैं आपको आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर से एलर्जी का अस्थमा का पॉइंट्स बताने जा रही हूँ, जिसको आप लगा करके ठीक कर सकते हैं। और जो इनको अस्थमा से रिलेटेड प्रॉब्लम है या सांस लेने में परेशानी होती है, उस पर भी ये काम करता है। और यह सिर्फ जिनको एलर्जी है, जो किसी को बहुत जल्दी छींके आने लगती है, उस पर ये काम करता है। और जिनको अपेंडिसाइटिस की प्रॉब्लम है, उस पर भी यह पॉइंट काम करता है। ज़रूरत होगी आपको डॉक्टर टेप की और ड्यूल मैग्नेट्स की। जिनके पास मैग्नेट्स है वो मैग्नेट से लगा सकते हैं, जिनके पास मैग्नेट्स नहीं है वो मेथी दाना अप्लाई कर सकते हैं। पॉइंट्स पहले मैं हाथ पे लोकेट करके बता रही हूँ, उसके ऊपर आपको मैग्नेट्स या मेथी दाना लगाना है। पॉइंट्स आपके राइट थंब में आएंगे और इंडेक्स फिंगर साइड आएगा एक किनारे से। तो सबसे नीचे जोर से स्टार्ट होगा और फिर उससे ऊपर एक पॉइंट आएगा, फिर एक उससे ऊपर पॉइंट आएगा। 3 पॉइंट आएंगे सीध लाइन में और एक इधर की लाइन में आएगी। ये सेंटर से थोड़ा साइड में है, देखिएगा ये सेंटर में नहीं है। और 2 पॉइंट आपके ऊपर की साइड नेल के पास को आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको डॉक्टर टेप लेना है, उसके ऊपर आपको मैग्नेट्स लगानी है, ड्यूल मैग्नेट्स। और जिनके पास मेथी दाना है वो मेथी दाना लगा लें। तो पहले पेपर टेप पे आप मैग्नेट्स लगा लीजिए। टेप साइड इसमें येलो 2 मैग्नेट रख लीजिए, टेप साइड 2 मैग्नेट वाइट रख लीजिए। इस तरह से 4 पट्टियाँ कर लीजिए। अब इनको अप्लाई करना है, जो हमारी इंडेक्स फिंगर साइड रहेगा, स्टार्ट करते हैं उधर की तरफ से। सबसे नीचे तो आ जाएंगे जो टेप में से वाइट दिख रहा है। देखिए ये 2 सबसे स्टार्टिंग में 2 लाइनें जो आएंगी ये वाइट की रहेंगी, 4 मैग्नेट से वाइट रहेंगे और 2 इसके ऊपर येलो आ जाएंगे। फिर ये ऊपर की साइड 2 येलो आ जाएंगे। ये दोनों सीडेड है, दोनों टोन है। जिनको टोन सीडेड करना है टोन सीडेड करना है। अब मैग्नेट्स को प्रेशराइज नहीं करना है, रीयूजेबल होती है, 6 से 12 घंटे लगाए रखिए। डेली अप्लाई करने हैं, तब जाके आपकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। और जिनको मेथी दाना लगाना आता है मेथी दाना लगा सकते हैं। 2 मेथी दाने ले लीजिए। मेथी दाने डेली नए दाने लगते हैं, डेली न्यू सीड्स लगाई जाती है मेथी की। और 6 से 12 घंटे लगे रहने दीजिए। मेथी दाने को प्रेशराइज़ करा जाता है, मैग्नेट्स को प्रेशराइज़ नहीं करा जाता है। और आपकी जो अस्थमा की प्रॉब्लम है ये ख़त्म हो जाएगी नेचुरल तरीके से, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और ये कम से कम आप 15-20 दिन लगाइए, आपको कुछ रिजल्ट मिल जाएगा। और उससे ज़्यादा जितनी ज़्यादा पुरानी होगी, जितना ज़्यादा क्रोनिक केस होगा, वो सब ठीक हो जाएगा। बस थोड़ा लंबे टाइम तक लगाते रहिए, डेली लगाइए और ये नेचुरल तरीके से ट्रीटमेंट हो गया। थैंक यू फ्रेंड्स।